Good morning, student of class 8. Hope you are fine at home. Today, the revision of chapter 3 I am going to take. So please, student, take out your book, rough note and pencil in your hand. Let's start the chapter. Okay, so please open page number 45, chapter number 3, Materials in Daily Life. You are knowing that in our daily life, the materials are used. Okay? Some materials we get from plants, some materials we get from animals. In this chapter, you have already studied about the wool, cotton, silk, etc., etc. You are knowing that what product we use in fabric, what product we use in synthetic fiber. Many fibers are given in your book. So please take out your book and let's start the chapter. Okay, the division is done too. You are knowing synthetic fiber. Fiber made by human being through chemical process. जो fibers human beings से बनते हैं किसके through chemical process से, उन्हें क्या कहते हैं? Synthetic fiber कहते हैं. Synthetic fibers में भी बहुत तरह के fibers होते हैं. Synthetic fibers are man-made fibers made up of a chain of small unit joined together. Many such small unit combine to form a large single unit called polymer. जो fibers एक तो man-made होते हैं, वो एक छोटे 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 units में से निकल के एक chain बनाते हैं और एक large unit का फॉर्म लेते हैं, उन्हें कहते हैं पॉलीमर. और जो छोटे छोटे पीसेस होते हैं फाइबर्स के, उनको कहते हैं मोनोमर. द वर्ड पॉलीमर इज डराइव फ्रॉम ग्रीक वर्ड्स. पॉली मीन्स मैनी एंड मर मीन्स मीनिंग पार्ट और यूनिट. मतलब जो छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं उनको पॉलीमर कहते हैं. Okay, let's next point. Types of synthetic fibers. There are many types of synthetic fibers. Rayon, nylon, okay, polyester, aryl. आपकी बुक में ये चार तरह की फाइबर्स दिए गए हैं. Some of the synthetic fibers or material are produced from naturally occurring polymers such as glucose and protein. कुछ ऐसे polymers होते हैं जो synthetic fibers होते हैं जो किससे बनते हैं और क्या क्या उसमें रहता है तभी वो एक unit बना पाते हैं. They are called regenerated fibers. उनको रीजनरेट किया जाता है. एज द रॉ मटीरियल ग्लूकोज और प्रोटीन इज ब्रोकन डाउन, उनको तोड़ दिया जाता है और फिर रिफॉर्म किया जाता है. द सिंथेटिक फाइबर्स हैव रेगुलेटेड, वो हमेशा हमारे ज़िंदगी में वो बनता है, फिर ख़राब होता है, फिर बनता है, वो रेगुलेट होता रहता है. दे आर नाउ यूज इन कम्युनिकेशन केबल्स इवन एज रिप्लेसमेंट ऑफ ह्यूमन बॉडी पार्ट्स. ये फाइबर्स हमारी लाइफ में रेगुलेट करते हैं और ये कम्युनिकेशन में केबल में भी इनका यूज़ होता है और रिप्लेसमेंट के लिए ह्यूमन बॉडी पार्ट्स को भी इसमें ज़रूरत पड़ती है. ठीक है, रेयॉन
Silk is a natural fiber with beautiful structure that fascinated everybody. ये एक ऐसा structure है, ये ऐसा texture है जो human body को regulate कराने में help करता है. और ये fabric कहाँ से, ये बहुत costly होता है. Therefore, attempts were made of two silk, artificial silk. ये ऐसे fibers होते हैं जो artificial भी बनाए जाते हैं. Uses हैं आपकी books में. Rayon fiber are used in making fabric. ये ऐसे fiber हैं जो rayon fiber में use करते हैं. The fabric are used to make clothing such as shirt, tie, suits, stockings, slacks, sportswear, jackets, etc. कुछ ऐसी चीज़ें भी बनाई जाती हैं जो हम अपने घर में यूज़ करते हैं. इससे बैंडेज भी बनता है. ये एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है. टाई, कुशन, ये सारे आपको रियॉन के मिल जाएंगे. नायलॉन भी होते हैं. नायलॉन इज द फर्स्ट सिंथेटिक फाइबर टू बी मेड विदाउट यूजिंग एनी नेचुरल रॉ मटीरियल. वो बिना रॉ मटीरियल के यूज नहीं होते हैं. इट वॉज प्रिपेयर्ड इन 1931 फ्रॉम कोल, वाटर एंड एयर. इनको कहाँ से बनाया गया था? कोल, वाटर एंड एयर से बनाया गया था. कुछ प्रॉपर्टीज हैं, आइए देखते हैं. ये इलास्टिक होता है और स्ट्रॉन्ग होता है. ये वाटर एब्जॉर्बेंट और ड्राई, बहुत जल्दी ये सूख भी जाते हैं. इट इज़ लाइट, ये लाइट का है और रिंकल रेजिस्टेंस भी होता है. इट इज़ वेयर रेजिस्टेंस सो द नायलॉन गारमेंट्स लास्ट लॉन्गर. ये बहुत मतलब इनके नायलॉन के ड्रेसेस, कपड़े और बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं. Uses of nylon in making garments such as socks, sari, stockings, shirts and swimming suits. In making ropes, tents, car seat belt, ropes for rock climbing, carver's belt, fishing net and string of badminton and tennis racket. भी इससे बनते हैं. Polyester, let's see. Polyester is made up of repeating unit of ester. ये एक repeating unit होता है. It is manufactured from petroleum. ये कहाँ से होता है? Petroleum से बनाया जाता है. Properties of polyester: strong, elastic and lightweight का होता है. Uses of polyester क्या है? In making shirts, suit, pant and bed sheets. इनका use bed sheet बनाने में, shirt बनाने में, suits बनाने में, pants बनाने में use किया जाता है. In making water resistant garments and jackets to be used in wet or damp environment में भी इनका use किया जाता है. एराइल क्या है? इट इज अ पॉलीमर ऑफ एराइलो नाइट्रेट दैट रिजेंबल्स वुड इन इट्स प्रॉपर्टी. ये एक काइंड का वुल है जो रिजेंबल करता है दे कैन बी ड्राइड इन अ वैरायटी ऑफ कलर्स. आपको ये वैरायटी ऑफ कलर्स में मिल जाएगा. The wool obtained from natural source is quite expensive, while clothes made from eryl are cheap. वो एक cheap
प्रॉपर्टीज ऑफ राइल. इट इज लाइट वेट, वॉर्म, सॉफ्ट एंड फ्लेक्सीबल. ये एक लाइट वेट का होता है, वॉर्म होता है और सॉफ्ट होता है, और ये एक फ्लेक्सीबल भी होता है. ओके. इट इज रिंकल एंड शिंग रिस्ट. ये जल्दी ही सिंक कर जाता है. इससे कुछ कुछ चीज़ें बनती हैं. क्या क्या बनती हैं? इट इज मेनली यूज इन किट वर्क, एक्टिव वेयर, सूट्स, कोट्स एंड फ्लेक्स वर्क. इट इज यूज इन मेकिंग स्वेटर, सॉक्स, शॉल, कारपेट एंड ब्लैंकेट्स. इसमें बनाने में यूज होता है. कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सिंथेटिक फाइबर. इनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ऑल द सिंथेटिक फाइबर्स आर प्रिपेयर्ड बाई वेरियस प्रोसेस यूजिंग रॉ मटीरियल ऑफ पेट्रोलियम ओरिजिन कॉल्ड पेट्रोकेमिकल्स. इनका यूज किया जाता है पेट्रोलियम में. प्लास्टिक, आप लोग जानते हैं ये एक पॉलीमर है. ऑल प्लास्टिक डू नॉट हैव द सेम टाइप ऑफ अरेंजमेंट ऑफ मोनोमर. इनका सेम अरेंजमेंट नहीं होता है जैसे मोनोमर का होता है. द मेन सोर्स ऑफ ऑल दीज प्लास्टिक इज क्रूड ऑयल. टाइप्स ऑफ प्लास्टिक्स आप लोग जानते हैं. थर्मोप्लास्टिक्स, थर्मोसिटिंग प्लास्टिक्स, प्लास्टिक एंड मटीरियल ऑफ चॉइस. कैरेक्टरिस्टिक ऑफ प्लास्टिक. प्लास्टिक एंड द एनवायरनमेंट. देखिए जो प्लास्टिक है वो हमारे एनवायरनमेंट में बहुत हार्मफुल होता है, और इनको जब डंप किया जाता है तो ये जल्दी री यूज में नहीं आते हैं. बहुत केमिकल्स का यूज़ करना पड़ता है इसमें. ये देखिए यहाँ पे गैस गैस निकल रही है, ये बहुत हार्मफुल होती है, और एनिमल्स कभी कभी ये खा लेते हैं तो उनकी डेथ भी हो जाती है. आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ सकता है. राइट द डेफिनेशन. ठीक है, तो आपको कोई सा भी डेफिनेशन लिखने के लिए पूछ सकता है. एग्जाम्पल आपकी बुक में पॉलीमर, आपको इसका एग्जाम्पल लिखना पड़ेगा और इसकी डेफिनेशन लिखनी पड़ेगी. ठीक है, मोनोमर पूछ सकता है, वुल पूछ सकता है कि वुल कहाँ यूज़ होता है, सिल्क आपसे पूछ सकता है, और कभी कभी ये भी पूछ सकता है कि ड्रॉ द डायग्राम. डायग्राम ऑफ फाइबर used in daily life. Okay, ये पूछ सकता है. Multiple choice questions आपके examination में आएंगे. Fill in the blanks to false, match the columns and question answer. All will come in your examination. Okay, so be prepared and learn the exercise and question answer from book and copy. Multiple choice questions. Which of the following is natural fiber? Wool.
Natural fiber comes from plant source energy, ठीक है, बहुत. और regenerated fibers almost the following is wool. Which of the following is a natural fiber? Jute. A plastic used for unbreakable dinnerware is melamine. Which of the following is thermosetting plastic? Backlight. Which of the following is not a characteristic of plastic? Soluble in water. Okay. Which of the following is used for making stockings and to nylon? Which of the following is substituent for glass? Perspex. Synthetic fiber used for making sailboat is polyester. Okay. Most synthetic fibers are obtained from coal and petroleum. Rayon is prepared from glucose. Rayon is a water abundant material. Blacklight is a thermoplastic. Aryl fiber resembles wool. Wool resembles cotton. Plastics are made of long chain molecules known as polymer. Polyethylene is a polymer of ethylene. Okay, like this आपसे examination में question आएंगे, आपको करने होंगे. क्वेश्चन आंसर भी आएगा. आप लोग अपनी बुक्स में से उसको लर्न करिए और पढ़िए. थैंक यू क्लास फॉर लिसनिंग दिस वीडियो. टेक केयर.